अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। ठीक है ब्रो, मैं खुश आमदीद। आज मैं आप लोगों को हवाई G7 के बारे में बताऊंगा। हवाई G7 को हम किस तरह खोलेंगे। तो शुरू करें। हवाई G7 की बैक साइड पे दो छोटे कवर लगे होते हैं, ये एक नीचे एक ऊपर। इसको आराम से खोलें बॉडी होल्डर की मदद से या किसी तेज नुकतार आले की मदद से आप इसको खोल सकते हैं। तो इसको ऐसे आहिस्ता से खोलें। इसके नीचे 3 या 4 स्क्रू लगे होते हैं, एक साइड पे 4 है, एक साइड पे 3 है। तो इस तरह ये दूसरा कवर भी खोल लेते हैं आहिस्ता से, क्योंकि ये बहुत बारीक होता है, ये टूट सकता है। तो इसको किसी शार्प आले की मदद से आप खोल सकते हैं। अगर ज़्यादा सख्त हो, मतलब किसी ने एलपी वगैरह लगाया हो, तो फिर थोड़ा गर्म करके या एलपी रिमूवर की मदद से आप इसको आसानी से खोल सकते हैं। इसको बॉडी होल्डर की मदद से अब हम खोलेंगे। ये देखें, ये हमने खोल लिया। अब हम आसानी के साथ स्क्रू ओपन कर सकते हैं। 3 स्क्रू ऊपर लगे हैं और 4 नीचे। अब हम स्क्रू खोलेंगे। इसके बाद ये नीचे वाले नीचे स्क्रू खोलेंगे। इसके बाद आप बॉडी होल्डर की मदद से या किसी शार्प, लेकिन ऐसा हो कि मतलब मोबाइल की बॉडी या स्क्रीन ख़राब ना हो जाए, इसके सिम ट्रे निकाल लेते हैं। मैं तो ज़्यादातर नाखून यूज़ करता हूँ, मेरे नाखून थोड़े सख्त हैं। लेकिन आप बॉडी होल्डर या कोई दूसरा शार्प, लेकिन ज़्यादा शार्प ना हो, क्योंकि इससे मोबाइल की टच या एलसीडी ख़राब हो सकती है। तो ऐसे आराम से इसको खोलें। पहले इस बॉडी होल्डर को इसके गिर्द घुमाएं आहिस्ता आहिस्ता से, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना, क्योंकि इसकी टच या एलसीडी टूट सकती है। तो एहतियात से बॉडी होल्डर, इसकी एक साइड को किसी ने एलपी लगाया है, इसलिए ज़्यादा सख्त है। ये देखें, यहाँ पर किसी ने एलपी लगाया है। हवाई G7 को एलपी या सिलिकॉन की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ये इसी बॉडी में फिट आता है। इसकी बॉडी ऐसी बनी है कि इसमें आप उसको फिट करेंगे तो इसको सिलिकॉन और एलपी की ज़रूरत नहीं होती। ये देखें, इस साइड सही है, लेकिन ये दूसरे साइड पे किसी ने एलपी लगाया है। तो इसको आराम से हम खोलेंगे। ये आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा सख्त है। इसको मैं थोड़ा सा एलपी रिमूवर देता हूँ। अब चेक करता हूँ दोबारा। ये देखें, ये अभी खुल गया। ये हवाई G7 का बोर्ड है और बैटरी। अगर आप बैटरी ख़राब है तो आप आराम से बैटरी चेंज कर सकते हैं। ये इसका स्क्रीन रिबन है। ये इसका बोर्ड है, चार्जिंग बेस और बैटरी। इसमें ज़्यादातर बैटरी का मसला आता है, तो आप आसानी के साथ बैटरी चेंज कर सकते हैं। जी, तो कोई भी मोबाइल अगर आप फर्स्ट टाइम खोल रहे हैं तो इसके लिए एक वीडियो ज़रूर देखें, ताकि आपको खोलने में आसानी हो, क्योंकि इससे आपको
मतलब नुकसान से बच सकते हैं, उसकी बॉडी या स्क्रीन ख़राब होने से आप बच सकते हैं। तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को दबाइए ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिल सकें। शुक्रिया।